वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हो सभी आप लोग। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक 200 वाट स्टीरियो एम्पलीफायर बोर्ड, जो कि मैंने पिछली वीडियो में आपको दिखाया था और इसकी साउंड टेस्ट नहीं कराई थी। तो एक कमेंट आया था मेरे पास कि भैया जी इसकी साउंड टेस्ट डालिए। तो आज मैं इसकी साउंड टेस्ट लेके आया हूँ आपके लिए। ये 200 वाट है। इसके ये बेस ट्रिपल बोर्ड है। इसमें आपको कुछ नहीं करना, यहाँ से इस बोर्ड को पावर सप्लाई यहाँ से इस बोर्ड में आ रही है और यहाँ से इसकी आउटपुट यहाँ जा रही है और ये जो इसकी आउटपुट है ये इसमें जा रही है, यानी कि ब्लूटूथ मॉड्यूल से इसमें जा रही है, इससे इसमें जा रही है। और ब्लूटूथ मॉड्यूल को चलाने के लिए यहाँ से एक 5 वोल्ट की सप्लाई है, जो कि ब्लूटूथ मॉड्यूल को चलाने के लिए है। बहुत अच्छा बोर्ड है और साउंड बहुत अच्छी है, बहुत प्यारी है, क्लियर साउंड है इसकी। और मैंने इस पर 30-030 ट्रांसफार्मर यूज़ किया है 7 एम्पेयर का। ये मैंने इसके साथ कनेक्ट कर रखा है। साउंड बहुत प्यारी और कोई हमिंग नहीं है। और ये स्पीकर वायर का कनेक्टर है। यहाँ पे मैंने इसके साथ 2 स्पीकर कनेक्ट किए हुए हैं, जो कि 100 वाट के हैं। ये स्टीरियो है। 100 वाट एक चैनल पे, 100 वाट एक चैनल पे आउटपुट देता है। और इसके अंदर सभी कैपेसिटर कैल्ट्रॉन कंपनी के लगे हुए हैं। 4700 UF 50 वोल्ट के कैपेसिटर हैं 2। और ब्लूटूथ मॉडल को 5 वोल्ट की सप्लाई देने के लिए यहाँ पे इन्होंने 7805 का यूज़ किया हुआ है, जो कि 12 वोल्ट से 78 को लगा के कन्वर्ट करके 5 वोल्ट ब्लूटूथ मॉड्यूल के लिए दिया गया है। बहुत अच्छा बोर्ड है। इसमें कुछ करना नहीं पड़ेगा आपको, सब कनेक्टर थ्रू है। सिर्फ कनेक्टर जोड़ो और पावर ट्रांसफार्मर लगाओ और चलाओ। बहुत बढ़िया बोर्ड है। मैं इसकी आपको अभी साउंड टेस्ट भी कराऊंगा। तो चलिए इसकी साउंड टेस्ट कराते हैं। सेट को ऑन करते हैं। देखिए सेट ऑन हो चुका है बीटी मोड पे। चलिए इसे मोबाइल से कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट हो चुका है। चलिए साउंड प्ले करते हैं। एक बंदे का कमेंट आया था कि सर आप हिंदी गाने नहीं चलाते हो, तो सर कॉपीराइट का बहुत ज़्यादा इश्यू होता है। तो मैं थोड़ा सा प्ले करूँगा, उसके बाद मैं एनसीएस सॉन्ग चलाऊँगा। वॉल्यूम बढ़ाते हैं। तो मैं दूसरा सॉन्ग प्ले करूँगा। कॉपीराइट आ सकता है। कृपया हेडफोन यूज़ करिए, तभी आपको बेस और क्लैरिटी का पता चल पाएगा।
तो गाइस मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। बाय बाय, थैंक यू।